जैसा कि दोस्तों होली आ रही है, होली में लोग एक दूसरे को रंग लगाते हैं, मस्त मगन रहते हैं, मस्ती में रहते हैं। और कुछ लोग ऐसे हैं, करते क्या हैं, ये जो कुत्ते बिल्ली गाय भैंस जो भी है, सब उसको भी रंग लगा देते हैं, उसको भी पोत देते हैं, रंग फेंक देते हैं, पानी फेंक देते हैं, हर चीज। लेकिन आपको ये करना नहीं है, क्योंकि आपके उस रंग से उस कुत्ते को तकलीफ हो सकती है, मतलब एलर्जी भी हो सकती है। इसलिए होली खेलें, सिर्फ अपने में खेलें, कुत्ते उत्ते को मत लगाएं। हाँ, कुत्ते को बस एक टीका लगा सकते हैं, लेकिन रंग उंग ना लगाएं। आँख में भी पड़ जाएगा तो आँख में भी उनके एलर्जी हो जाएगा, आँख भी दिक्कत करेगा ना। आप मेरी बात को समझ ही रहे हो।